अभी चोमू भाई को पार्टी के लिए बुलाता हूँ। अरे ये क्या है? अरे चमन भाई का मैसेज, पार्टी के लिए बुला रहा है। अभी आ रहा हूँ चमन भाई। अबे ये डायन कहाँ से आ गई? तुझे बाहर जाने के लिए पहले मछली पकड़ के दिखाना होगा। अरे चंपा बस इतनी सी बात, अभी देख तू मेरा कमाल। अच्छा ठीक है बेटा, देखती हूँ। अभी मैं चोमू भाई की मदद करता हूँ। क्या बोला था चंपा? ये देख मेरा कमाल।